अरे महेश जी, आज तो दारू पार्टी करने में मजा आ गया। अरे हाँ बिल्कुल। ठीक है, तो अब मैं जाता हूँ, आज बहुत कर ली दारू पार्टी। ठीक है जाओ, पर गाड़ी आराम से चलाना। अरे हाँ हाँ, वो तो मैं बहुत ही आराम से चलाता हूँ। अभी तक आपने मेरी ड्राइविंग कहाँ देखी है? अरे मैं निकलो गड्डी लेके एक मोड़ आया। अरे मेरी गाड़ी पानी में गिर गई। अरे कैसा बेवकूफ है ये, इसे तो गाड़ी चलानी नहीं आती, पानी में गिरा दी। हे। इसलिए कहते हैं दोस्तों, गाड़ी अच्छे से चलाया करो।